जब से मातिया गोकुल में, कि जब से मातिया गोकुल में, और घर घर में देखो ताले पड़ गए, और दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए। दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए। अब बोले बाबा पूछ रहे हैं भैया नंद बाबा का घर कौन सा है? जान क्यों लोग हमें देख भाग जाते हैं, हमें देख भाग जाते हैं, नंद बाबा का घर क्यों नहीं बताते हैं, नंद बाबा का घर क्यों नहीं बताते हैं, जान क्यों लोग हमें देख भाग जाते हैं, नंद बाबा का घर क्यों नहीं बताते हैं। और बोले भोलेनाथ सुबह से घूमना कलियन में, सुबह से घूमना कलियन में, पाँव में हमरे छाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए। दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए। अब भगवान भोले बाबा ने जैसे तैसे करके तो यशोदा का घर ढूंढ लिया, जैसे तैसे घर यशोदा का पाया है, आके भग भोले अलग यूं जगाया है, आके बम भोले अलग यूं जगाया है, जैसे तैसे घर यशोदा का पाया है, आके भग भोले अलग यूं जगाया है। भोले अलग यूं जगाया है, आके बम भोले अलग यूं जगाया है। और जैसे ही भोले बाबा ने अलग जगाया तो मैया यशोदा बाहर तो नहीं निकली, लेकिन खिड़की से झांक करके देखा यशोदा माँ ने, अरे झांक रही खिड़की से मैया, झांक रही खिड़की से मैया, जबकि नजर में पिसिया काले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए। दर्शन के हमें लाले पड़ गए, दर्शन के हमें लाले पड़ गए। जैसे ही मैया यशोदा ने देखा तो मैया यशोदा कहने लगी हमें लगता है कोई दरवाजे पर जोगी महात्मा आ गया, तो मैया यशोदा थाली में मोती भर के लाई। क्या भर के लाई? मोती भर के थार मैया मोतियों का लाई है, भर के थाल मैया मोतियों बनाई है, देख के भम बोले अखियां घुमाई है, देखे बम भोले अखियां घुमाई है, भर के थाल मैया मोतियों का लाई है, देख के भम बोले अखियां घुमाई है। देखे बम भोले अखियां घुमाई है, देखे बम भोले अखियां घुमाई है। तो जैसे ही
कि लगता है कि महात्मा को ये मोती रास नहीं आए, लगता है ये कम है। तो मैया बोली चिंता मत करे बाबा, अरे ऐसी मोतियों के भंडार भरे हुए हैं मेरे यहाँ। दर्शन के हमें लाने पड़े